हेलो एवरीवन, अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल चाल है आप सबके? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। मैं बना रही हूँ मलाई टिक्का बोटी। और जब मैंने मैरिनेट कर लिया तब मुझे याद आया कि क्यों ना मैं आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करूँ। तो भाई अब मैं बता देती हूँ कि मैंने इसमें क्या कुछ डाला है। 2 चम्मच मैंने ऑल पर्स क्रीम के ऐड किए, 2 चम्मच दही, अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड किया है, और कुटी हुई लाल मिर्च, नमक, थोड़ा सा अजवाइन डालकर इसको अच्छी तरह से मिक्स किया है। और आधा घंटा जो है वो मैंने इसको ऐसे ही रख दिया था किचन में। और इसके बाद जी मैंने इस तरह से स्टिक्स में लगा दिया। मेरे पास ये स्टिक्स रखी हुई थी, मैंने कहा चलो स्टिक्स में ही लगाकर जो है मैं फ्राई कर लेती हूँ। पहले मैं इसको वैसे ही तवे पर डालकर फ्राई करने लगी थी, बट मुझे स्टिक्स नज़र आई, मैंने कहा चलो यार स्टिक्स पर ही लगा लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला है, और इसको जो है ना मैंने ऑयल में रख दिया है। अच्छा, 5 मिनट आपने इसको एक साइड से कुक करना है, 5 मिनट एक साइड से कुक करना है। और मीडियम फ्लेम मैंने रखा था ताकि बोटियाँ जो हैं वो अच्छी तरह से अंदर तक पक जाएं। तो यहाँ पर मैं पकौड़ों के लिए भी जो है वो तैयारी कर रही हूँ। पकौड़े जो है वो बड़े सिंपल से हमारे घर में खाए जाते हैं। ये आप लोग देख सकते हैं गोल गोल इस तरह से आलू काट के मम्मा ने रखे हुए थे, और बेसन जो है वही सिंपल सा बेसन है। इसमें लाल मिर्च और नमक डालकर इसमें कॉर्नफ्लोर, मैदा और बेसन डालकर अच्छी तरह से मिक्स करके तो इस तरह के हम लोग पकौड़े खाते हैं, जो कि बहुत मज़े के लगते हैं। अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, और मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक करिएगा। और आप लोगों के रोज़े कैसे जा रहे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बहुत अच्छे जा रहे हैं। और आज तो बहुत जो है वो अच्छी हवा चल रही है, बाहर ठंडी हवा चल रही थी, और माशाल्लाह माशाल्लाह रोज़े बहुत अच्छे गए हैं सारे के सारे। और बाकी तो बस 2-3 रह गए हैं, और बस आप लोग अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। ताक रातें जो है वो शुरू हो चुकी हैं, और इन रातों को जो है वो मिस मत करें। बहुत सारी दुआएं करें, और मुझे भी अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। यहाँ पर जी ये लाल शरबत भी तैयार है, और बस ये एक ग्लास ही बनता है क्योंकि मेरे पापा ही जो है वो इसको पी रहे होते हैं, और हम लोगों में से कोई भी नहीं पीता। सिंपल पानी, और इसके बाद डायरेक्ट रोटी खाई जाती है। और तंदूर की रोटियां लेकर आ चुका था, तो मतलब भाई लेके आ चुका था, और उसके साथ हम लोगों ने ये मलाई बोटी खाई थी, जो कि बहुत मज़े की लगी थी। आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।